Welcome to Techno World. Subscribe the channel for latest videos. Assalamu alaikum. Welcome to Basic and Intermediate Computer Course Lecture number 5. आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे सिस्टम फोल्डर कंट्रोल पैनल नेटवर्क और रिसाइकल बिन। सबसे पहले हम कंट्रोल पैनल को देखते हैं। विंडोज डी प्रेस करके डेस्कटॉप पे जाऊंगी, कंट्रोल पैनल में जाऊंगी। Folder view list, control panel 4 of 46. सबसे पहले मैं ये बता दूं कि कंट्रोल पैनल वो फोल्डर है जिसमें हमारी सिस्टम की तमाम सेटिंग्स मौजूद होती हैं। इसमें मैं एंटर करूंगी। Control panel, search box, edit, search, control panel blank. अच्छा, जब हम कंट्रोल पैनल ओपन करते हैं तो हमारा फोकस मोस्टली कैटेगरी पे होता है, लेकिन मेरा कोई इस तरह की सेटिंग्स हो गई है कि मेरा सर्च बॉक्स ओपन हो रहा है। मैं टैब प्रेस करती हूँ। Category button. System and security link. सिस्टम एंड सिक्योरिटी, इसमें हमारे सिस्टम की सिक्योरिटी से रिलेटेड चीजें होती हैं। Review your computer status link. यहाँ से हम अपने कंप्यूटर का स्टेटस देख सकते हैं। Save backup copies of your files with file history link. यहाँ से आप अपने फाइल्स का बैकअप ले सकते हैं, सेव कर सकते हैं। Backup and restore, Windows 7 link. अगर आपने विंडोज 7 का बैकअप लिया हुआ है तो आप यहाँ से रिस्टोर कर सकते हैं। Network and internet link. ये नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग्स है। View network status and tasks link. यहाँ से आप अपना नेटवर्क स्टेटस भी देख सकते हैं। Hardware and sound link. यहाँ से आपकी साउंड सेटिंग्स आती हैं। View devices and printers link. यहाँ से आपके जो भी, अगर आपने कोई एक्सटर्नल डिवाइस कनेक्ट की हुई होगी या प्रिंटर्स, उसकी सेटिंग्स हैं। Add a device link. अगर कोई डिवाइस आपके पास शो नहीं हो रही और आप उसको ऐड करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। Adjust commonly used mobility settings link. ये हमारी डिस्प्ले ब्राइटनेस की जो सेटिंग्स होती हैं वो हैं। Programs link. यहाँ पे आपके पास पूरी प्रोग्राम की लिस्ट शो हो जाती है। प्रोग्राम सेटिंग्स, Uninstall a program link. यहाँ से आप इस पे एंटर करते हैं तो आपके पास प्रोग्राम की सारी लिस्ट आ जाती है। यहाँ से आप अनइंस्टॉल फिर कर सकते हैं उसमें से चूज करके। User accounts link. यहाँ से आपके यूजर अकाउंट सेटिंग्स हैं, यानी आप जौन सा भी अकाउंट यूज कर रहे हैं उसको आप वहाँ से रिमूव कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। Change account type link. यहाँ से आप अपने अकाउंट का टाइप चेंज कर सकते हैं। अगर आपका माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट है, आप लोकल अकाउंट यूज करना चाह रहे हैं, ये सारी उससे रिलेटेड सेटिंग्स हैं। Appearance and personalization link. ये थीम, बैकग्राउंड, इन चीजों की ये सेटिंग्स हैं। Clock and region link. यहाँ से आपका टाइमिंग और रीजन, कैलेंडर वगैरह शो होता है। Change date, time or number formats link. यहाँ से आप डेट एंड टाइम सेटिंग्स एक्सेस कर सकते हैं। Ease of access link. ये एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स हैं जिसमें हमारे पास नरेटर, विजन, डिफरेंट हमारे पास एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स जो आती हैं, यहाँ से आप वो एक्सेस कर सकते हैं। Let Windows suggest settings link. Optimize visual display link. यहाँ से आप डिस्प्ले की सेटिंग्स एक्सेस कर सकते हैं। Up and toolbar, up to desktop, alt up arrow button. यहाँ पे हमारी सेटिंग्स खत्म हो जाती हैं। Address, search box, category button. अब यहाँ से आप जो भी सेटिंग्स करना चाहें आप यहाँ से भी जा सकते हैं, कंट्रोल पैनल में से भी, और आप सर्च बॉक्स में भी लिख सकते हैं। अब हम रिसाइकल बिन का देख लेते हैं। Taskbar. Folder view list, R Reaper, R Recycle bin 3 of 46. अच्छा, अगर हमने कोई चीज या कोई डाटा हमने परमानेंटली डिलीट किया फिर तो हम रिस्टोर नहीं कर सकते रिसाइकल बिन से, लेकिन अगर हमने डिलीट किया है सिर्फ डिलीट की से तो फिर रिस्टोर कर सकते हैं। और रिसाइकल बिन बेसिकली क्या होती है? रिसाइकल बिन आप ये कह सकते हैं कि हमारे कंप्यूटर की डस्टबिन है। इसमें हम जो भी चीज़ डिलीट करेंगे वो चली जाती है। जैसे हम किसी चीज़ को रिमूव कर देते हैं या फेंक देते हैं, अगर मैं आसान अल्फाज में बात करूँ तो इसी तरह हम रिसाइकल बिन में भी बिन कर देते हैं चीज़ों को। तो रिसाइकल बिन बेसिकली उस लिए यूज़ होता है। मैं देखती हूँ रिसाइकल बिन में मेरे पास कुछ है या नहीं। Recycle bin. Items view list, attendance 20 sheet, version 1, XLSB not selected 1 of 2. Recycle bin tab select. Auto recovery save of document 1S 2 of 2. Attendance 20 sheet, version 1, XLSB 1 of 2.
चलें इसको रिस्टोर करते हैं। मैं एप्लीकेशन की प्रेस करूंगी। पहले इसकी लोकेशन चेक करते हैं। मैं राइट एरो करती हूँ। Original location edit C. Users Abira app data roaming Microsoft Excel read only row 1 original location column 2. Date deleted edit 18/08/2023 7:14 p.m. Size edit 10 KB. Item type edit Microsoft Excel binary. Date modified edit 17/08/2023 4 p.m. read only. Item date origin attendance 20 sheet version 1 XLSB 1 of 2. ठीक है, ये इसने हमें लोकेशन भी बता दी, टाइम भी बता दिया, डिलीटिंग सब चीजें बता दी, साइज भी बता दिया। मैं इस पे एप्लीकेशन की करती हूँ। Cut TCTRLX delete D delete 2 of 2. यहाँ से हम डिलीट कर सकते Pop-up हैं। window restore E1 of 4. ये देखें रिस्टोर। Compress to zip file Z2 of 4. यहाँ से जिप भी कर सकते हैं। Properties are alt enter 3 of 4. ये इसकी प्रॉपर्टीज हैं। Show more options W4 of 4. Cut TCT delete pop-up window restore E1 of 4. मैं इसको रिस्टोर करती हूँ। Items view list. Attendance 20 sheet version 1 XLSB 1 of 1. Auto recovery save of document 1 as not selected 1 of 1. ठीक है, ये जो है हमारी रिकवर हो चुकी है। Auto अच्छा, वो जो मैंने डिलीट किया वो उसी लोकेशन पे कहीं गया है। मुझे अब एग्जैक्ट लोकेशन उसकी याद नहीं रही। यहाँ पे मैं एक और ट्राई करती हूँ। taskbar. Folder view list recycle. क्यों ना यहाँ मैं एक फोल्डर क्रिएट करती हूँ और उसको डिलीट करती हूँ। उसको फिर रिस्टोर करेंगे तो फिर आपको ज्यादा अच्छी समझ आ जाएगी। Edit selected new folder. Blank. TEST. Test 47 of 47. Network 46 of 47. YouTube. Word 40 of 40. Test 47 of 47. इसको मैं डिलीट करती हूँ। This PC 2 of 46. ठीक है, अब मैं रिसाइकल बिन में चलती हूँ। R. Recycle bin 3. Recycle bin. Items view list. Auto recoveries. Test 2 of 2. अब इसकी लोकेशन देखते हैं। Original location edit C. Users Abira OneDrive desktop read only row 2 original location column 2. Test 2 of 2. अब इसको रिस्टोर करते हैं। Cut T. Delete pop. Compressed. Restore E1 of 4. इस पे मैं एंटर करूंगी। Items view list. 1 recycle bin. Items view list. Auto recovery save of document 1 as 1 of 1. ये देखें। अब मैं डेस्कटॉप पे जाके देखती हूँ। Taskbar. Folder view list. Recite T. Total op T. Techno. T. Tech T. Test 47 of 47. ये देखें, टेस्ट हमारा आ चुका है। अब मैं इसको दोबारा डिलीट करती हूँ टेस्ट को। This PC 2 of 46. अच्छा, अब मैं रिसाइकल बिन में जाके आपको दिखा देती हूँ कि वहाँ 2 आइटम्स होंगे। अब मैं एम्प्टी करूंगी रिसाइकल बिन को। R. Recycle bin 3 of. Recycle bin. Items view list. Auto recovery save of document 1. Test 2 of 2. ठीक है, यहाँ 2 आइटम्स हैं। अब मैं इसको एम्प्टी करती हूँ। Taskbar. Folder view list. Recycle bin 3 of 46. रिसाइकल बिन पे रहते हुए एप्लीकेशन की प्रेस करूंगी मैं। Rename MF2 1 of 1. Pop-up window. Open ON empty recycle bin B2 of 6. एम्प्टी रिसाइकल बिन, इस पे मैं एंटर करूंगी। Delete multiple items dialog. Are you sure you want to permanently delete these 2 items? Yes button Alt Y. यस बटन और No button Alt N. नो Yes button Alt Y. ऑल्ट वाई से आप यस भी कर सकते हैं और एंटर भी कर सकते हैं। मैं एंटर करती हूँ। Folder view list. Recycle bin 3 of 46. अब रिसाइकल बिन को ओपन करके देखते हैं वहां कुछ है या नहीं। This P. Recycle bin. Items view list. Names. देखें, कुछ भी नहीं बोल रहा। ठीक है, तो हमारी रिसाइकल बिन एम्प्टी हो चुकी है। तो इस तरह आप अपनी रिसाइकल बिन भी एम्प्टी कर सकते हैं। अगर बहुत सारे आइटम्स हैं, आप एक साथ डिलीट नहीं कर पा रहे, तो आप एम्प्टी भी कर सकते हैं रिसाइकल बिन को। Taskbar. Folder view list. N. NV. N. Notepad. N. Network 46 of 46. नेटवर्क नेटवर्क में हमारी नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग्स आती हैं नेटवर्क फोल्डर में। अगर ये फोल्डर हमारे पास ना हो तो हम अपनी नेटवर्क या इंटरनेट सेटिंग्स नहीं कर सकते, उनको एक्सेस नहीं कर सकते। और नेटवर्क में हमारे पास वायरलेस, वाईफाई इस तरह के जितने भी हैं वो भी आ जाते हैं। हम उनको भी ऑन ऑफ
कर सकते हैं नेटवर्क सेटिंग्स में से। तो नेटवर्क सेटिंग्स हम कंट्रोल पैनल में से ही एक्सेस करते हैं। यहाँ ओपन करने से कुछ नहीं होता। अगर हाँ, आपका इंटरनेट कनेक्ट ना हो तो यहाँ से वो आपको इंटरनेट कनेक्ट करने का कहता है सिंपली, और कुछ भी नहीं कहता। तो ये आज का लेक्चर था। होप सो आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं होगी। अगर हुई तो आप मुझसे पूछ लीजिएगा। आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मुलाकात होगी। उसमें हम और मज़ीद चीज़ें सीखेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।